दोस्तों, इस गांव में एक बहुत ही रिच मैन आता है और इन सारी ग्रामवासी महिलाओं को एक बहुत ही कठिन चैलेंज देता है, जिसमें इनको इस बॉल को इस घूमते हुए पिंजरे में पहुंचाना होता है। जो भी ऐसा कर लेगा उसे इनाम में एक वॉशिंग मशीन के साथ 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। फिर ये सुनकर गांव की सभी माएं इकट्ठा होकर एक एक करके आकर इस गेम को जीतने का ट्राई करती है, लेकिन कोई भी माँ इस बॉल को इस पिंजरे में पहुंचा नहीं पा रही थी। तभी एक बहुत ही लाचार माँ आती है और कहती है, आज तो मैं अपने बेटे के इलाज के लिए इस गेम को जीत के दिखाऊंगी। देख लेना आपको क्या लगता है, ये माँ सच में इस गेम को जीत पाएगी? लेकिन वो देखने से पहले आप भी जय श्री राम जी के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। और ये क्या दोस्तों, ये मां तो लास्ट में सच में जीत जाती है, मतलब